हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। चलिए आज हम आपको माँ आशा देवी के दर्शन कराने के लिए लेके चलते हैं। इसी वीडियो देखने के लिए दोस्तों मेरे साथ बने रहिए। आप मेरे इस यूट्यूब चैनल पर अगर नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कीजिए ताकि मैं ऐसी वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक जरूर पहुँचा पाऊँ। काफ़ी लंबा रास्ता है दोस्तों, थोड़ा वक्त तो लगेगा जाने में, इसलिए थोड़ा वेट करना होगा आपको। तो हम आपको लेकर चलते हैं माँ आशा देवी के दर्शन के लिए। बीच बीच में दोस्तों थोड़ी गुलाई भी है, गाड़ी थोड़ी संभल के चलानी पड़ती है, थोड़ा वक्त लगेगा। दोस्तों मेरे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए। दोस्तों रोड पे काफ़ी ट्रैफिक भी रहता है, पर क्या करें दोस्तों, दर्शन करने तो जाना है। दोस्तों आगे आपको एक छोटी सी दरगाह भी दिखाई दे रही होगी, पर दोस्तों आज हम थोड़ा जल्दी में हम इसलिए दरगाह पे दर्शन नहीं कर पाएंगे। ये देखिए दोस्तों दरगाह निकल चुकी है। अब दोस्तों हम मेन हाईवे पे लग चुके हैं। अब हमको दोस्तों दर्शन करने के लिए यहाँ से और 7 किलोमीटर चलना होगा। दोस्तों रास्ता थोड़ा सफा दिख रहा है, इसलिए थोड़ा इस पर चलते हैं। और बीच में थोड़ी गुलाई भी दिख रही है, थोड़ा गाड़ी को संभल के चलाना पड़ता है दोस्तों। रास्ता थोड़ा सफा लग रहा है, इसलिए हम थोड़ा स्पीड जा रहे हैं दोस्तों। अभी काफ़ी ट्रैफिक भी है दोस्तों, बस थोड़ा संभल के चलाना होगा अभी हमें। और आप मेरे इस चैनल पर अगर नए हैं दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कीजिए। थोड़ी देर में दोस्तों हम माता के दरबार में प्रवेश करने वाले हैं। देखिए दोस्तों हम माता के प्रवेश द्वार पर पहुंच चुके हैं और हम प्रवेश द्वार को पार करके तो अंदर की ओर जा रहे हैं दोस्तों। रास्ता थोड़ा अच्छा दिख रहा है दोस्तों, और काफ़ी जंगल का एरिया दिख रहा है दोस्तों। पहाड़ नज़र आ रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर हरियाली भी नज़र आ रही है दोस्तों थोड़ी थोड़ी। ठीक सामने आपको दोस्तों आसिरगढ़ का किला नज़र आ रहा होगा दोस्तों। और दोस्तों हम आज इस पर घूमने के लिए नहीं जाएंगे, किसी दिन आपको दोस्तों इस पर लेके चलेंगे। माता के दरबार में पूछने वाले हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों हम माता के दरबार में पहुंच चुके हैं। ये माता का दरबार है दोस्तों, काफ़ी सुंदर दिख रहा है दोस्तों। दोस्तों आपको एक किले की दीवारें नज़र आ रही होगी दोस्तों, काफ़ी लंबा किला है दोस्तों, इसमें घूमने में दिन भर लग जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम माता के दरबार में चलते हैं दोस्तों। ये मान्य इसे मन्नत का झाड़ कहते हैं, इसमें चिंदी बाने सब मन्नत पूरी होती है। ये तो भूरा वाली है। देखिए दोस्तों कितना सुंदर नज़ारा है, यहाँ से देखने पर बहुत ही सुंदर दिख रहा है दोस्तों ये नज़ारा। दोस्तों पहले हमें पूजा सामग्री लेनी होगी, इसमें एक थाली 50 रुपये की पड़ती है दोस्तों। चलिए दोस्तों हम माता के दरबार में चलते हैं अंदर की ओर। दोस्तों हम माँ आशा देवी के दरबार में पहुंच चुके हैं, माँ आशा देवी के पास चलते हैं दोस्तों। ये माता आशा देवी है, ठीक उसी के नीचे माँ दुर्गा देवी की भी स्थापना की गई है दोस्तों। ये माँ के त्रिशूल है दोस्तों। और ये भैरव बाबा, बिना भैरव बाबा के दर्शन के पूजा सफल नहीं होगी दोस्तों। भैरव बाबा के दर्शन करना जरूरी रहता है दोस्तों यहाँ से। ठीक है दोस्तों अब हम आपसे विदाई लेना चाहेंगे। अब कुछ ही देर बाद दोस्तों हम घर जाने वाले हैं। माँ आशा देवी आपकी मनोकामना पूरी करे। जय माँ आशा देवी।